सारे ऐसे साउंड इफेक्ट्स जैसे आप लोग यूज करना चाहते हैं अपने वीडियो में, लेकिन आप लोग अपने वीडियो में यूज नहीं कर पाते। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप लोग वो साउंड इफेक्ट्स कहाँ से ले सकते हैं। तो चलेंगे हम इंस्टेंट में, ये आप लोग को क्रोम पे मिल जाएगा या फिर गूगल सर्च पे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया है सब। A few है ना दोस्तों, तो इस प्रकार आप लोग भी अपने मोबाइल में डाउनलोड करके अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट्स का यूज कर सकते हो, वो भी न्यू न्यू। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। Record on. Record microphone. Pause.